अस्सलाम अलैकुम डॉक्टर साहब वाले नाजिर किया बात है। तुम कुछ परेशान नज़र आ रहे हो डॉक्टर साहब मेरा वजन बहुत कम है सब लोग मुझे तिनका धान पान और हड्डियों का ढांचा कहते हैं अरे वाह इसमें परेशान होने की क्या बात है तुम्हें तो इश्तहार में काम करना चाहिए हड्डियों की मजबूती के लिए दूध पिए नाजिर की मिसाल अब के सामने है डॉक्टर साहब मजाक न करे प्लीज मैं वाकई परेशान हूँ मुझे वजन बढ़ाना है और वो भी जल्दी सिर्फ दस दिन में ये क्या कह रहे हो नाजिर वजन बढ़ाना है वो भी सिर्फ दस दिन में भाई वजन बढ़ाना है आ बलून में हुआ भरनी है डॉक्टर साहब मैंने YouTube पर देखा है लोग कहते हैं कि 10 दिन में 5 से 10 किलो वजन बढ़ाया जा सकता है किया अपने नहीं देखा नाजिर YouTube की बातें छोड़ो वहीं पर लोग ये भी कहते हैं कि खरबूजा खा लो तो रंग गोरा हो जाए और सेब खा लो तो फौरन चेहरे पर निखार आ जाएगा डॉक्टर साहब तो फिर सच किया है क्या वाकई दस दिन में वजन नहीं बढ़ सकता देखो नाजिर दस दिन में दस किलो वजन बढ़ाना मुमकिन नहीं लेकिन अगर तुम सही गजा खाओ अच्छी नींद लो और थोड़ी वर्जिश करो तो दस दिन में दो से तीन किलो वजन बढ़ सकता है जो सेहतमंद तरीका है वाकई डॉक्टर साहब तो फिर मुझे मुकम्मल प्लान बताए ठीक है नाजिर आज मैं तुम्हें वजन बढ़ाने का मुकम्मल प्लान बताता हूँ जो तीन हिस्सों आरोप मुश्तमिल है पहला हिस्सा सही खुराक डाइट प्लान नाजिर वज़न बढ़ाने के लिए सबसे जरूरी चीज़ है कैलोरीज और गजाइत मतलब खाने में वो चीजें शामिल करो जिनमें ज्यादा ज्यादात हो डॉक्टर साहब इसका मतलब मैं ज्यादा खाना खाऊं बिल्कुल नाजिर इसका यही मतलब है लेकिन सही तरीके से वरना पेट निकल आएगा और लोग कहेंगे ये तो वजन बढ़ाने नहीं पेट बनाने गया था नहीं नहीं डॉक्टर साहब मैं ऐसा बिल्कुल नहीं चाहता आप मुझे खाना खाने का सही तरीका बताए अच्छा तो सुनो नाश्ता में तुम ये चीजें खा सकते हो फजर के बाद सात बजे दूध में शहद और केला डालकर शेक बनाओ और पी लो आमलेट के साथ दो पराठे आरोटी खाओ इसके बाद सुबह दस बजे बादाम अखरोट और किशमिश भी खाओ दोपहर के खाने में तुम ये चीजें इस्तेमाल करो तीन बजे चावल अरोटी के साथ चिकन मछली आदाल खाओ दही और सलाद साथ रखो अगर मुमकिन हो तो देसी घी का इस्तेमाल करो लेकिन कम मकदार में इसके बाद शाम के नाश्ते में पाँच बजे तुम ये चीजें खाओ मूंगफली चने आ बटर वाला सैंडविच कोई फ्रूट जूस आ दूध जरूर पियो जिम के बाद साढ़े सात बजे दो उबले हुए अंडे एक गिलास दूध और दो खजूर खाओ ये वर्जिश के बाद रिकवरी में मदद देता है इसके बाद दस बजे रात के खाने में गोश्त दाल सब्जियाँ खाओ खाने के बाद दूध पियो खास तौर पर खजूर और शहद मिलाकर अरे डॉक्टर साहब इतना कुछ खाऊंगा तो खाने वाला कम और हाथी ज्यादा लगूंगा नाजिर यही तो वजन बढ़ाने का राज है ज्यादा खाने से ही वजन बढ़ेगा लेकिन एक और अहम चीज है वर्जिश दूसरा हिस्सा वर्जिश और तर्ज जिंदगी डॉक्टर साहब वर्जिश क्यों? मुझे वज़न बढ़ाना है वजन कम नहीं करना है नाजिर ये आम गलत फहमी है कि वर्जिश करने से वजन कम होता है और जो शख्स वज़न कम करना चाहता है वो वर्जिश करता है लेकिन असल में अगर तुम सही तरीके से वर्जिश करोगे तो जिसम ताकतवर और खूबसूरत बनेगा डॉक्टर साहब अब ही बताए मुझे क्या करना चाहिए नाजिर अगर तुम वर्जिश वजन बढ़ाने के लिए करना चाहते हो तो मैं तुम्हें यहाँ कुछ टिप्स देता हूँ जिन पर अमल करना जरूरी है डॉक्टर साहेब प्लेज बताए नंबर एक वीट ट्रेनिंग स्कॉड रेडलिफ्ट बेंच प्रेस और पुश करो। रोजाना 30 से 40 मिनट की वर्जिश काफी है नंबर दो नींद पूरी करो रोजाना सात ऐसी नौ घंटे सूना जरूरी है वरना जिसम खाई हुई वजा का फायदा नहीं उठा पाएगा नींद की कमी और दीगर इसबाब जिनसे वजन गैर तबीयही तौर ऐसी बढ़ता है अब और जिनकी वजह ऐसी मोटापा आता है इन तमाम इसबाब को हमने हमारी वीडियो वजन बढ़ने के असबाब में तफसील ऐसी बयान किया है आप इसे देख सकते हैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है नंबर तीन पानी ज्यादा पियो नाजिर अगर तुम पानी कम पियोगे तो जिसम सुस्त रहेगा और वजन नहीं बढ़ेगा अच्छा डॉक्टर साहब में समझ गया सिर्फ खाने ऐसी काम नहीं चलेगा वर्जिश और नींद भी जरूरी है तुम बिल्कुल ठीक समझे ना तीसरा हिस्सा आम गलतियाँ जो लोग वजन बढ़ाने के दौरान करते हैं डॉक्टर साहब वो गलतियाँ किया है जो लोग वजन बढ़ाने के दौरान करते हैं नाजिर ऐसी बहुत सी गलतियाँ हैं जो वजन बढ़ाने के दौरान लोग करते हैं और यही वजह है कि उनका वजन नहीं बढ़ता डॉक्टर साहब अब मुझे वो गलतियाँ बताए प्लीज नाजिर में यहाँ तुम्हें चार गलतियाँ बताता हूँ जो वजन बढ़ाने के दौरान लोग करते हैं नंबर एक जंक फूड खाना अगर तुम पिज्ज़ा बर्गर और कोल्ड ड्रिंक ज्यादा खाओगे तो इससे भी वजन बढ़ेगा लेकिन चर्बी की शक्ल में जो सेहत के लिए खतरनाक है नंबर दो बहुत ज्यादा कार्डियो वर्जिश करना दौड़ना और ज्यादा कार्डियो वर्जिश वजन बढ़ाने में मदद नहीं देता बल्कि इससे वजन कम हो सकता है नंबर तीन खाने का शेड्यूल न बनाना अगर खाने का कोई शेड्यूल नहीं होगा तो जिसम सही तरीके से वजन नहीं बढ़ा पाएगा इसलिए खाने का एक शेड्यूल बनाएं और उस पर पाबंदी से अमल करें नंबर चार धोखा खा जाना कुछ लोग समझते हैं कि वो ज्यादा खा रहे हैं लेकिन हकीकत में वो कम खा रहे होते हैं इसलिए कैलोरीज का हिसाब रखना जरूरी है डॉक्टर साहब अब तो मैं मुकम्मल तौर से तैयार हूँ बस मुझे एक आखिरी मशवरा दे नाजिर मेरा आखरी मशवरा यही है कि सब रखो रोजाना मेहनत करो और मुस्तकिल मिजाजी से खाने वर्जिश और नींद का ख्याल रखो दस दिन में दो से तीन किलो वजन बढ़ जाएगा और अगर तुमने यही आदत जारी रखी तो दो से तीन महीनों में आठ से दस किलो भी बढ़ा सकते हो वो भी सेहतमंद तरीके से। वाह डॉक्टर साहब, आज तो मुझे जिंदगी का सबसे अहम सबक मिल गया अच्छा नाजिर अब जाओ पहले दूध और केले का शेक पियो और फिर जिम जाकर वर्जिश करो जी डॉक्टर साहब, आज से मैं तिनका नहीं टंडा बनने जा रहा हूँ रिवर्स अब भी उन टिप्स पर अमल करके दस दिन में दो से तीन किलो वजन बढ़ा सकते हैं वजन बढ़ाने में जल्दबाजी न करें बिल्कुल सेहतमंद तरीके से वजन बढ़ाने वाली टिप्स अपनाएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट्स में अपनी राय दें वीवर्स अगर आप किसी खास मौजू पर वीडियोस देखना चाहते हैं तो कमेंट्स में हमें जरूर बताए ऐसी मज़ीद साइंसी और मालूमती वीडियो के लिए हमारे चैनल ए एस एन हेल्थी हमेशा को सब्सक्राइब करें फिर मुलाकात होगी एक और मुफीद और बेहतरीन वीडियो के साथ तब तक के लिए अल्लाह हाफिज